हेलो स्टूडेंट, आज हम देखते हैं 10th क्लास मैथ्स का एक्सरसाइज 1.4 का फर्स्ट क्वेश्चन। क्या दिया है? विदाउट एक्चुअली परफॉर्मिंग लॉन्ग डिवीजन स्टेट वेदर द फॉलोइंग रेशनल नंबर विल हैव टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सप्रेशन और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल एक्सप्रेशन। मतलब आपको एक रेशनल नंबर दिया रहेगा और आपको फाइंड करना है कि ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग। अब कैसे फाइंड करते हैं टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग? पिछले वीडियो में मैंने आपको टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग के बारे में बताया। टर्मिनेटिंग क्या होता है? जो रेशनल नंबर फुली डिवाइडेड होता है, पूरी बार डिवाइड हो जाता है, वो टर्मिनेटिंग होता है, और जो फुली डिवाइडेड नहीं होता है वो नॉन टर्मिनेटिंग होता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे 1/2 लिख दिया, इसको डिवाइड करेंगे 2 डिवाइड, इसको डिवाइड करेंगे तो ये 1 हो गया, ये 2 हो गया, डिवाइड नहीं होगा, 0 लग गया है, 0 पॉइंट लग गया, 2 5 10। तो ये पूरी बार डिवाइड हो रहा है, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे? टर्मिनेटिंग। ठीक है। नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग क्या होता है? जैसे हम 1 को 3 से डिवाइड करेंगे, डिवाइड नहीं होगा, यहाँ 0 लग गया, तो ये क्या 9, 1 बचा, फिर डिवाइड करा, 3 का 9, फिर 1 बचा, फिर डिवाइड करा, 3 का 9। ये क्या हो रहा है? रिमाइंडर बच रहा है और ये चलते ही जा रहा है। तो इसको हम बोलेंगे नॉन टर्मिनेटिंग एंड रिपीटिंग। तो इसमें वैल्यू क्या हो रही है? रिपीट हो रही है। ठीक है। टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग समझ में आ गया। अब हम देखते हैं इस रेशनल नंबर को कैसे फाइंड करें कि वो टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग। तो उसके लिए एग्जाम्पल लेके चलते हैं अपन। एग्जाम्पल फर्स्ट लेके चलते हैं अपन। क्या दिया है आपको? एक रेशनल नंबर दिया 1 3 3 1 2 5। अब आपको पहचानना है कि टर्मिनेटिंग है और नॉन टर्मिनेटिंग है, लेकिन विदाउट एक्चुअल परफॉर्मिंग लॉन्ग डिवीजन मेथड। हमें लॉन्ग डिवीजन मेथड का यूज नहीं करना है, तो हमें ये बताना है कि टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग। देख लें, टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग निकालने से पहले हम कैसे निकालें, इससे पहले देखिए कि जो डिनोमिनेटर होता है, अगर डिनोमिनेटर 2 टू द पावर n और 5 टू द पावर n या बोथ, अगर हमारा डिनोमिनेटर 2 की पावर में या 5 की पावर में या बोथ दोनों की पावर में आता है, तो वो जो रेशनल नंबर होता है वो होता है टर्मिनेटिंग। ठीक है। अगर हमारा डिनोमिनेटर 2 की पावर 5 की पावर के अलावा और कोई 3 2 3 5 7 कुछ भी आ जाए, तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होता है। टर्मिनेटिंग के लिए हमेशा 2 टू दी पावर n हो या 5 टू दी पावर n के फॉर्म में हो, या दोनों हो, तो वो टर्मिनेटिंग। और इसके अलावा और कोई से नंबर आ जाते हैं तो वो होता है नॉन टर्मिनेटिंग। ठीक है। अब इसको निकाल के देखते हैं अपन। 3 1 2 5, इसको हम निकालेंगे तो ये 5 से जाएगा, 5 6 या 30, 5 2 या 10, 5 5 या 20। फिर 5 से दिया, 5 1 या 5, 5 2 या 10, 5 5 या 20। फिर 5 से दिया, 5 2 या 10, 5 5 या 25, और ये 5 5 या 25, और ये 5 1 या। तो हम 1 3 3 1 2 5 को लिख सकते हैं, 3 1 2 5 को लिख सकते हैं 1 2 3 4 5, 5 टू दी पावर। अब देखिए, मैंने आपको क्या बताया था? अगर डिनोमिनेटर 2 टू दी पावर n और 5 टू दी पावर n या बोथ दोनों के फॉर्म में आता है, तो वो क्या होता है? टर्मिनेटिंग। तो यहाँ देखिए कि जो हमारा डिनोमिनेटर है वो 5 टू दी पावर 5 के फॉर्म में है, इसलिए ये जो रेशनल नंबर होगा ये कैसा होगा? टर्मिनेटिंग। ठीक है। टर्मिनेटिंग क्यों हुआ? क्योंकि डिनोमिनेटर हैज 5 टू द पावर फॉर द फॉर्म ऑफ 5 टू द पावर n, इसलिए ये कैसा होगा? टर्मिनेटिंग। ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन अपन ने कर लिया था। फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या बोला था हमने फाइंड करने को? कि टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग फाइंड करना था।
तो अपन ने टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग तो फाइंड कर लिया, लेकिन अब सेकंड क्वेश्चन से कह दिया है राइट डाउन द डेसिमल एक्सटेंशन। डेसिमल फॉर्म में लिखा है ऑफ यूज रेशनल नंबर्स इन क्वेश्चन 1 अबाउट व्हिच हैव टर्मिनेटिंग डेसिमल। जो फर्स्ट क्वेश्चन में जितने भी आपको टर्मिनेटिंग रेशनल नंबर फाइंड हुए थे, आपको उसको डेसिमल फॉर्म में लिखना है ना। डेसिमल फॉर्म में लिखना है, हम कैसे लिखेंगे डेसिमल फॉर्म में वो आपको बताते हैं। जैसे मैंने तीन क्वेश्चन लिए हैं, ये तीनों क्या है टर्मिनेटिंग है, हम इसको अपन डेसिमल फॉर्म में लिखेंगे। तो पहले सॉल्व करते हैं अपन 1 3 3 1 2 5, ठीक है। अच्छा मुझे एक चीज बताइए, अगर मैं आपसे बोलूं कि 46 अपॉन 100 से मैं किसी चीज को डिवाइड करूं तो क्या आएगा कि दो जीरो आ रहे हैं, तो दो डिजिट के पहले अपन पॉइंट लगा देंगे। अगर मैं आपसे बोलूं 1000 से डिवाइड करना है तो आप क्या करोगे कि जो न्यूमरेटर में है 1 2 3 डिजिट के पहले अपन क्या लगा देंगे पॉइंट। अगर मैं आपसे बोलूं कि 10,000 से डिवाइड करना है तो जितने जीरो आते हैं तो न्यूमरेटर में उतनी डिजिट के पहले हम क्या लगा सकते हैं पॉइंट लगा सकते हैं। तो सेम अपन एक फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करेंगे, एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम इस डिनोमिनेटर के फैक्टर फाइंड करेंगे 3 1 2 5। चलिए देखते हैं 5 से लेंगे, 5 6 30, 5 2 10, 5 5 20। फिर 5 से दिया 5 1 5, 5 2 10, 5 5 25। फिर 5 से लेंगे 5 2 10, 5 5 25। फिर 5 5 25, फिर 5 1। तो यहाँ पे हम 30 अपॉन ये कितना है 1 2 3 4 5 5 टू द पावर 5। हम यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है उसको 2 टू द पावर n इनटू 5 टू द पावर n इसके फॉर्म में लिखेंगे। 2 टू द पावर n और 5 टू द पावर n। इसका मतलब क्या हुआ है, जो पावर है 2 और 5 पर वो सेम है ना। अब यहाँ आप देखो, यहाँ 5 के ऊपर 5 की पावर है, लेकिन 2 के ऊपर पावर है क्या नहीं है, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ 30 अपॉन 2 टू द पावर 0 लिख दूं और 5 टू द पावर 5 लिख सकता हूँ, ठीक है। इसी चीज पे 0 की पावर होती है तो उसकी वैल्यू 1 होती है, तो 1 पर स्टूडेंट। अब यहाँ देखिए पावर सेव करने के लिए मुझे क्या करना पड़ता है, यहाँ 5 की पावर है, यहाँ 5 की पावर लाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा 2 टू द पावर 5 से मुझे डिवाइड करना पड़ेगा। अच्छा हमने यहाँ डिवाइड करा है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे, इससे इक्वेशन क्या होगी बैलेंस रहेगी। और नीचे क्या आ गया 5 टू द पावर। देखिए यहाँ पे 5 टू द पावर 5 था और यहाँ पे हमने 2 टू द पावर 0 लेके चला। मैंने आपको बताया था डिनोमिनेटर में 2 और 5 आए और दोनों की पावर सेम आए। यहाँ पे देखिए यहाँ पे 5 टू द पावर 5 तो मैंने 2 टू द पावर 5 लिख दिया, तो डिनोमिनेटर में लिखा तो मैंने न्यूमरेटर में लिख दिया। अगर कैंसिल करते तो इक्वेशन क्या हो जाएगी बैलेंस। अब देखिए 30 इंटू 2 टू द पावर 5 कितना आएगा 2 टू द 4 4 टू द 8 टू द 16 16 टू द 32 हो गया। अब यहाँ देखिए पावर सेम है तो बेस का मल्टीप्लाई हो जाएगा 2 इंटू 5 और टू द पावर क्या लिख सकते हैं अपन 5। अब देखिए यहाँ पे 30 2 टू द पावर 5 तो उसको 32। अब यहाँ पे 30 इंटू 32 अपॉन में ये 10 टू द पावर क्या हो गया 5 हो गया। चलिए इसका मल्टीप्लाई करते हैं 13 का टेबल से इसका मल्टीप्लाई करके कितना आया 32 या 26 10 का 2 33 का कितना होगा 39 और 2 कितना हो गया 41 अपॉन 10 टू द पावर 5। अब यहाँ देखिए कितने जीरो आ रहे हैं 10 टू द पावर 5 में 5 जीरो आ रहे हैं और यहाँ पे हम न्यूमरेटर में 5 डिजिट के पहले पॉइंट लगा देंगे। अब ये लेकिन यहाँ न्यूमरेटर में 3 डिजिट है तो हम इसके पहले 2 जीरो और लगाएंगे 5 डिजिट कर लेंगे। तो यहाँ पे आएगा
416 है 10 टू द पावर 5, 5 डिजिट के पहले पॉइंट लगाएंगे तो 1 2 3 4 5, ये 5 डिजिट हो गई और यहाँ पे अपन ने क्या लगा दिया, पॉइंट लगा दिया। तो जो हमारा जो डेसिमल फॉर्म आ गया 13/325 का वो आ गया 0.0046। ठीक है, आपको करना क्या है, डिनोमिनेटर को 2 टू द पावर n और 5 टू द पावर n के फॉर्म में लिखना है। चलिए एक और देखते हैं। ये आपको रेशनल नंबर दिया है और हमने पिछले क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में करके आए कि ये एक डेसिमल टर्मिनेटिंग नंबर्स है ना, तो हम इसको डेसिमल एक्सप्रेशन में लिखेंगे। तो देखिए 17 अपॉन क्या हो गया, 8 हो गया। अच्छा 8 के फैक्टर सभी को पता है, 8 के फैक्टर 2 4 जा 8, 2 2 जा 4, 2 1 जा 2। तो मतलब हम 17 अपॉन इसको लिख सकते हैं 2 टू दी पावर कितना लिख सकते हैं, 3 लिख सकते हैं। अब मैंने आपको क्या बताया कि हमेशा डिनोमिनेटर 2 टू दी पावर n इंटू 5 टू दी पावर n के फॉर्म में होना चाहिए। तो यहाँ पे 2 आ रहा है, 2 टू दी पावर आ रहा है, लेकिन यहाँ 5 नहीं आ रहा है। तो मैं इसमें क्या करता हूँ 17 अपॉन 5 टू दी पावर 0 लिख दूँ और 2 टू दी पावर 3 लिख दूँ। ठीक है, अब यहाँ देखिए ये आ गया 17, यहाँ पे 2 टू दी पावर 3 है तो यहाँ पे भी 3 की पावर होनी चाहिए। तो यहाँ 3 की पावर होने के लिए मैंने क्या करा, 5 टू दी पावर 3 से डिवाइड कर दिया है। तो मुझे यहाँ पे इक्वेशन बैलेंस करने के लिए मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। अगर हम इक्वेशन देखो 5 टू दी पावर 3 से 5 टू दी पावर 3 क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, इक्वेशन बैलेंस रहेगी। अब देखिए आगे कि आ गया 17 इंटू 5 टू दी पावर 3 का मल्टीप्लाई करेंगे 5 इंटू 5 आएगा, 5 5 जा 25 और 25 5 जा 125। तो ये आ गया 125 अपॉन, अब यहाँ देखिए पावर सेम है तो बेस का मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये हो गया 5 इंटू 2 होल टू दी पावर क्या हो गया, 3 हो गया। अब देखिए आगे इसको, ये आ गया 17 इंटू 125 अपॉन ये हो गया 5 टू जा 10 होल टू दी पावर क्या हो गया 3। अब इनका मल्टीप्लाई कर दें अपन, 17 का 125 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, तो इनका मल्टीप्लाई करने पे आएगा 2125। आप लोग करके देखिएगा इनका मल्टीप्लाई, ये आंसर आएगा 10 टू दी पावर 3। इसको अपन ऐसा लिख सकते हैं 1 2 3 लिख सकते हैं, 3 डिजिट 10 टू दी पावर 3 है तो यहाँ पे 3 जीरो हो जाएंगे। अब हमें देखो 1000 से डिवाइड करना, 100 से डिवाइड करना बहुत इजी होता है। जितने जीरो होते हैं उतनी डिजिट के पहले हम क्या लगा देंगे, यहाँ पे पॉइंट लगा देंगे। तो यहाँ 1 2 3 यहाँ पे पॉइंट लग जाएगा, 2.125 ये इसका डेसिमल एक्सप्रेशन होगा। ठीक, चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। 15/1600 ये टर्मिनेटिंग वैल्यू है, हमने फर्स्ट क्वेश्चन में सॉल्व करा था। जितने भी टर्मिनेटिंग है उनको डेसिमल में, डेसिमल फॉर्म में लिखना है ना, नॉन टर्मिनेटिंग को नहीं लिखना है आपको। जितने भी टर्मिनेटिंग है उनको डेसिमल फॉर्म में लिखना है। तो देखिए सबसे पहले इसका जो डिनोमिनेटर है 1600, तो हम उसको किस फॉर्म में लिखेंगे, 2 टू दी पावर n इंटू 5 टू दी पावर n, इस फॉर्म में लिखेंगे। तो सबसे पहले डिनोमिनेटर के हम फैक्टर निकालते हैं। तो यहाँ पे 1600 के हमने फैक्टर निकाले, 2 से जाएगा 2 8 जा 16 00, फिर 2 से जाएगा 2 4 जा 8 00, फिर 2 से जाएगा 2 2 जा 4 00, फिर 2 से जाएगा 2 1 जा 2 00, फिर 2 से जाएगा 2 से डिवाइड करेंगे 2 5 जा 10 0, और फिर 2 से डिवाइड करेंगे 2 2 जा 4, 2 5 जा 10। अब यहाँ देखेंगे 5 5 जा 25 और ये आ गया 5 1 जा 5। इसके हमने पहले फैक्टर निकाल लिए। अब इस डिनोमिनेटर को हम लिखेंगे 15 अपॉन, यहाँ देखिए 1 2 3 4 5 6, 2 टू दी पावर क्या हो गया 6 हो गया। अच्छा यहाँ देखेंगे 5 कितना आ रहा है, 2 टाइम्स आ रहा है तो 5 का स्क्वायर हो गया। अब आप यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है वो इस फॉर्म में लिखा है क्या, नहीं है। 2 और 5 आ रहा है लेकिन पावर सेम है क्या, नहीं है। यहाँ 2 6 की पावर है और यहाँ पे 2 की पावर है। तो 5 के ऊपर 2 की पावर है, हमें 6 करने के लिए किससे करना पड़ेगा, 5 टू दी पावर 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके ये 5 टू दी पावर 6 होगा। तो देखिए यहाँ पे ये हो गया 15
अपॉन 2 टू द पावर 6 हो गया और ये 5 टू द पावर 2। हमें इसको 6 करने के लिए मैंने क्या करा, 5 टू द पावर 4 से डिवाइड मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पे भी मैं लिख दूंगा, इक्वेशन इससे बैलेंस रहेगी। तो यहाँ देखेंगे ये 15 हो गया, ये 5 टू द पावर कितना हो गया, 4 हो गया। अब यहाँ देखिए 2 टू द पावर 6 इंटू 5 टू द पावर, यहाँ बेस इक्वल होता है तो पावर प्लस होती है, तो 2 प्लस 4 करेंगे तो क्या आएगा, 6 आएगा। अब देखिए ये आ गया 15 इंटू 5 टू द पावर 4, तो 5 टू द पावर 4 दैट मीन्स 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 5, 4 टाइम्स 5 आएगा, मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, 6 टू 5, 625 आएगा। 5 5 जा 25, 25 5 जा 125 और 125 5 जा 625। अच्छा इसमें देखिए बेस पावर इक्वल है तो बेस का मल्टीप्लाई कर दें, 2 इंटू 5 होल टू द पावर कितना आ गया, 6 आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, 15 का 625 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 9735। आप लोग करके देखिएगा, इनका मल्टीप्लाई है ना 9735। अच्छा यहाँ कितना हो गया, 5 टू जा 10, 10 टू द पावर क्या हो गया, 6 हो गया। और इसको इजी लिख सकते हैं अपन, तो ये आ गया 10, 6 की पावर है तो 1 2 3 4 5 6। हम यहाँ पे अब देखिए डिनोमिनेटर में कितने जीरो आ रहे हैं 1 के साथ में 6, तो हम न्यूमरेटर में 6th डिजिट के पहले पॉइंट लगाएंगे। तो वैसे न्यूमरेटर में कितनी डिजिट आ रही है, 1 2 3 4 4 डिजिट आ रही है। हम इसको 6th डिजिट में लिखेंगे 9735, आगे 2 जीरो लगा देते हैं अपन। अब ये 6th डिजिट हो गई। अब हमें कितने जीरो थे, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, तो यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, पॉइंट लगा लेंगे। तो इस प्रकार हमने क्या करा, जो रेशनल नंबर दिया था टर्मिनेटिंग वाला, उसको डेसिमल एक्सप्रेशन में लिख दिया।